गाइस ये आदमी अपने छत पर पतंग को उड़ा रहा होता है, तभी इसका बीवी आती है और उसका बीवी बोलता है कि तुम काम उम करते नहीं हो, इस लहसुन को छीलो। तभी इसका दोस्त एक गैजेट के अंदर एक खिलौने को डालता है और इस गुब्बारे को फुलाने लगता है। जैसे ही गुब्बारा फूट जाता है तो खिलौना उस आदमी के पास चला जाता है। तभी उस छत के ऊपर खिलौना गिर जाता है और उसका पैर के सामने जाकर रुक जाता है। तभी ये आदमी खिलौना को देखता है, तभी इसमें लिखा होता है कि सर जल्दी आ जाओ पार्टी करते हैं। तभी वो आदमी सोचता है कि मैं अपने मुंह में बहुत सारा लहसुन को लेकर अपने बीवी को सुंगाऊंगा तो वो बेहोश हो जाएगी। तभी वो अपने मुंह पर बहुत सारा लहसुन को भरने लगता है और थोड़ी देर बाद अपना वो बीवी आ जाती है। कुछ ऐसा होता है कि जिन्हें आप देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाओगे। गाइस आप लोग माँ की कसम देने वाले वीडियो को लाइक करते हो, अगर आप ऐसा नहीं करते तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जैसे उसका बीवी आती है तो वो अपने मुंह खोलकर अपनी बीवी को सुंघाने लगता है। जैसे वो आदमी मुंह खोलता है तो देखता है कि अपने बीवी तो नाक में रुई लगा कर रखा है और उसके बाद उसका बीवी